Hi friends. Hey there. Today I'm back with the video in continuation with the topic we were covering, and the topic was fundamental principles of microbiology. And in the previous two videos, we have studied about morphology, microorganisms characteristics, and now in this topic, in this video, we are going to study about microbiological methods that we used in microbiology. And under this topic, we are going to study about various culture techniques, then transfer of culture, how microorganisms are transferred from one medium to another, or they are transferred to the culture medium, then isolation of pure culture, and then identification of microorganism to find out which microorganism is it. So let's proceed with culture techniques. First of all, we need to know that what is culture. Culture is actually when we grow a microorganism or a group of microorganisms in lab in culture media. Culture medium is what? The nutrient or the medium which is required by the microorganism to grow in lab condition is called culture medium. Okay, and culture techniques the culture medium which is used can be solid medium, or it can be fluid, or it can be semi-solid medium. Whereas in this semi-solid media, these days it's less widely used, and the fluid media fluid media is used for aerobic organisms. In this, the organisms or the culture, it is placed in test tubes, and these tubes are loosely closed with cotton plugs or loose fitting metal caps, so that the aerobic condition means presence of oxygen, can be maintained. Okay, and in semi-solid media, the flat dishes, jinko hum petri dishes bhi kehte hain, also wide mouth bottles can also be used for growing culture. Okay, so as we were talking about wide mouth bottle or culture flask, here are two types of culture flask. One is rocks flask and the other is Carrel flask. It is called as Carrel flask and this is rocks flask. This is front view, this is side view, and this is offset view of this. And this is quad conical flask. The capacity of all these flasks is 10 cm cube. So in the dishes, when the culture is done in dishes which we call as petri dishes, then in those, the microorganism is mixed in the medium before it solidifies, and it is spread on the surface after solidification. Okay, in dono hi cheeze ki ja sakti hai ki micro, jo microorganism hai, उसको पहले
या तो मीडियम के साथ में मिक्स कर दिया जाता है, उसके बाद सॉलिडिफाई किया जा सकता है, या फिर जो जो मीडियम है अगर मीडियम उसको पहले सॉलिडिफाई कर सकते हैं और उसके बाद जो कल्चर है उसको उसके ऊपर ड्रॉप किया जा सकता है। वेयर एज बॉटल्स में क्या किया जाता है कि बॉटल्स में मीडियम को पहले सेट होने के लिए रख दिया जाता है एंड बॉटल्स को किसी एक एंगल पे या फिर वर्टिकल पोजीशन में रख दिया जाता है सो दैट जो मीडियम है वो सेट हो जाए और उसके ऊपर से फिर ऑर्गेनिज्म जो है स्ट्रेट वायर के थ्रू उसमें इनोक्यूलेट किया जाता है, ओके उसमें रख दिया जाता है और उसको स्प्रेड कर दिया जाता है, ओके तो कैरल फ्लास्क और जो रॉक्स बॉटल्स हैं वो लार्ज क्वांटिटी ऑफ बैक्टीरिया को कल्चर करने के लिए यूज की जाती है। नाउ वी कम टू ट्रांसफर ऑफ कल्चर। सो नाउ वी कम टू ट्रांसफर ऑफ कल्चर। ट्रांसफर ऑफ कल्चर एक कंटेनर से दूसरे कंटेनर में, दूसरी जगह पे या दूसरे मीडियम में एसेप्टिक कंडीशन में किया जाता है। एसेप्टिक कंडीशन का मतलब होता है कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमें कल्चर करना है उसके अलावा कोई एक्सट्रेनियस माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट नहीं होना चाहिए, तो उस कंडीशन को क्या कहते हैं, एसेप्टिक कंडीशन। एंड सूटेबल इक्विपमेंट्स जो यूज़ किए जाने होते हैं उसमें उन्हें हमें कैलिब्रेट करना पड़ता है। जो इक्विपमेंट्स यूज़ करते हैं उनको क्या वो कौन कौन से होते हैं, पिपेट वायर्स लूप्स स्प्रेडर्स या फिर कैपिलरी ट्यूब्स, ओके सो दो जो जब माइक्रो ऑर्गेनिज्म कॉन्सेंट्रेटेड होता है तो उसको लार्ज वॉल्यूम ऑफ लिक्विड से फिल्टर कर लिया जाता है बैक्टीरिया प्रूफ मेम्ब्रेन से, तो इस तरीके से उसको कॉन्सेंट्रेट किया जाता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म को एंड उसके बाद इस मेम्ब्रेन को प्लेस किया जाता है एक पैड पे जो कि न्यूट्रिएंट मीडियम से इम्प्रेग्नेटेड होता है, मतलब न्यूट्रिएंट मीडियम उसमें लगा होता है, उसके बाद इसको क्लोज्ड कंटेनर में इनक्यूबेट किया जाता है। नाउ वी कम टू आइसोलेशन ऑफ प्योर कल्चर। व्हाई इज इट इम्पॉर्टेंट टू आइसोलेट प्योर कल्चर, बिकॉज if we need to identify, if you want to identify the bacteria correctly, bacteria or any microorganism species correctly, then we need to have pure culture of that microorganism. And for culture, there are three methods that are used. First is streak plate method, streak plates. Second is spread plates and third is pore plates. So, in the first method, which is streak plates, here you can see few petri dishes in which this simple streak, multiple streak and streaked grid, there are three petri dishes. So kya kiya jata hai streak actually isme आइसोलेशन ऑफ प्योर कल्चर में, एक प्लेट जिसमें सॉलिड मीडियम मीन्स न्यूट्रिएंट अगार जिसमें सॉलिडिफाइड डिश होती है उस प्लेट को इनक्यूबेटर उस प्लेट को ओपन किया जाता है और उसको इन जो इनक्यूबेटर है उसमें इन्वर्टेड फॉर्म में रख दिया जाता है। जो जब हमने अगार मीडियम सॉलिडिफाई किया, सॉलिडिफाई करने के लिए उसको उल्टा करके अगार मीडियम में रख दिया, सॉरी इनक्यूबेटर में रख दिया जाता है, फिर 30 मिनट्स लगते हैं उस प्लेट को ड्राई होने में। उसके बाद हम उस प्लेट को एसेप्टिक कंडीशन में ही उस प्लेट को स्ट्रीकिंग करते हैं उस प्लेट के ऊपर, जिसमें कि सबसे पहला है ये सिंपल स्ट्रीक। क्या करते हैं कि एक बेंड वायर लेते हैं, उस बेंड वायर को जिसको फ्लेम में थोड़ी देर रखते हैं, उसके बाद उसको कूल करते हैं एंड एक सिंपल स्ट्रीक्स बनाते हैं, जैसे कि ये फर्स्ट वाले में यू कैन सी हियर, यहाँ पे सिंपल स्ट्रीक्स बनाई हुई हैं
तो एक सिंगल लाइन है, वो बेंड वायर को इस तरीके से चलाया जाता है कि ऐसी सिंपल एक स्ट्रीक या लाइन फॉर्म बन जाए। उसके बाद यहाँ पे देखिए मल्टीपल स्ट्रीक किया हुआ है, तो ये मल्टीपल स्ट्रीक मतलब मल्टीपल लाइंस इस तरीके से बनाते हैं उस बेंड वायर से, ऐसे ऐसे करके, ठीक है। तो और यहाँ पे एक ग्रिड फॉर्म में, ये ग्रिड फॉर्म में स्ट्रीकिंग की गई है, ठीक है। और वैसे ही यहाँ पे क्वाड्रेंट फॉर्म में, ये देखिए स्ट्रीक्स है लेकिन यहाँ पे ये क्वाड्रेंट्स बना दिए गए हैं। ओके, तो इसमें क्या किया जाता है कि जब इनक्यूबेटर से, इनक्यूबेटर में प्लेट्स की स्ट्रीकिंग की जाती है, तो वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म से हाँ माइक्रो ऑर्गेनिज्म की कॉलोनीज हमें इसको स्ट्रीकिंग करने के बाद हम इसे वापस इनक्यूबेटर में इनक्यूबेट होने के लिए रख देते हैं, एंड देन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की कॉलोनीज डेवलप होती हैं, फिर हम उसे आइसोलेट कर सकते हैं। ओके, सो दिस वाज स्ट्रीक प्लेट मेथड। देन सेकेंड इज स्प्रेड प्लेट्स। इसमें क्या करते हैं कि जैसे कि ये आप देख रहे हैं दिस पेट्री डिश, ये पेट्री डिश का बॉटम है, इसको फोर क्वाड्रेंट में बाहर से डिवाइड कर दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे स्ट्रीकिंग नहीं करते हैं, यहाँ पे स्प्रेड कर दिया जाता है, मतलब कि जो मीडियम है मीडियम के ऊपर माइक्रो ऑर्गेनिज्म को स्प्रेड कर दिया जाता है ऐसे ही रेंडमली, तो इसको कहते हैं स्प्रेड प्लेट्स। तो किस क्वाड्रेंट में कितने माइक्रो ऑर्गेनिज्म डेवलप हुए हैं कॉलोनीज, वो हमें बाहर से पता चल जाता है कि किस क्वाड्रेंट, ये जैसे फर्स्ट क्वाड्रेंट है, दिस इज सेकेंड क्वाड्रेंट, थर्ड क्वाड्रेंट और फोर्थ क्वाड्रेंट। तो इसमें जो फ्लेम्ड वायर होता है उसको ऐसे ही रैंडमली स्प्रेड कर दिया जाता है। ओके, स्ट्रीकिंग नहीं की जाती है। और थर्ड मेथड है पोर प्लेट्स। तो इसमें क्या करते हैं कि जो इनिशियल सस्पेंशन होता है जिसमें हमने माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को डाइल्यूट किया था, मींस जो हमने बताया था ना कि इनिशियल सस्पेंशन में क्या करते हैं, कल्चर को ऑप्टेन किया जाता है, मींस कल्चर का डाइल्यूशन होता है, तो उसको हम डाइल्यूट करते हैं अप टू 100 ऑर्गेनिज्म पर क्यूबिक सेंटीमीटर के हिसाब से, इतने कॉन्सेंट्रेशन तक डाइल्यूट किया जाता है। फिर 1 सेंटीमीटर क्यूब वॉल्यूम की पिपेट मतलब इतना लिक्विड, 1 सेंटीमीटर क्यूब का लिक्विड जो होता है वो पिपेट आउट किया जाता है और एम्प्टी पेट्री डिशेस में डाल देते हैं, और उसके बाद उसके में न्यूट्रिएंट अगार मीडियम डाल दिया जाता है। देन ये जो डायरेक्शंस लिखे हुए हैं उस न्यूट्रिएंट अगार मीडियम और जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म का जो डाइल्यूशन है उसको इस तरीके से पहले 5 5 टाइम्स इन डायरेक्शंस में मूव मतलब मूव किया जाता है, ऐसे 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 ऐसे, देन ऐसे ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे। तो उसके बाद फिर इसको इनक्यूबेट करने के लिए रख दिया जाता है। तो जो इनक्यूबेशन का जो टेम्परेचर है, अगार का टेम्परेचर 47 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ओके, इससे क्या होता है कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो सेफ रहता है, डैमेज नहीं होता है। जो पेट्री डिशेज हैं वो 75 mm की पेट्री डिशेज यूज़ की जाती हैं, और जो अमाउंट ऑफ अगार है वो 15 सेंटीमीटर क्यूब से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ओके, दिस इज फॉर अगार एंड 75 mm की डिशेस यूज होती हैं, ठीक है। 15 सेंटीमीटर अगार सेंटीमीटर क्यूब से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और 75 mm की यूज की जाती है। सो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई करने के लिए 2 टेक्निक्स यूज की जाती हैं। एक है वेट माउंट मेथड और दूसरा ड्राई स्पेसिमेन मेथड। वेट माउंट मेथड को हैंगिंग ड्रॉप टेक्निक भी कहते हैं। इसको वेट माउंट मेथड इसलिए कहते हैं कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो लिक्विड में सस्पेंडेड रहता है, और
जो ड्राई स्पेसिमेन टेक्निक है उसमें जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो ड्राई होता है, फिक्स्ड होता है और स्टेन्ड होता है, मीन्स इट्स अ टाइप ऑफ ड्राई स्मियर और स्पेसिमेन, ड्राई स्मियर्स ऑफ स्पेसिमेन. ओके, सो इसमें जो सबसे पहले हम देखते हैं वेट माउंट मेथड में. वेट माउंट मेथड में क्या करते हैं कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उसको जो फ्लूइड मीडियम, ड्रॉप ऑफ फ्लूइड होती है मीडियम में, उसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म को एक स्लाइड होती है जिसमें छोटा सा कॉन्वेक्स डिप्रेशन होता है, मतलब एक छोटा सा गड्ढा टाइप होता है. उस ड्रॉप को उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म उस लिक्विड फ्लूइड फिल्म जो ड्रॉप होती है जिसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होता है उस स्लाइड के ऊपर रखते हैं. ओके, सो वो जो लिक्विड सा है वो उस गड्ढे के अंदर चला जाता है और उसके किनारे जो सर्कुलर जो एरिया होता है, एज यू कैन सी इन दिस स्लाइड, ये एक गड्ढा टाइप है, ये एक रेक्टेंगुलर स्लाइड है, तो इसमें ड्रॉप को डाल दिया जाता है जिसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होते हैं. इसके किनारे पे पेट्रोलियम जली अप्लाई कर दी जाती है एंड ऊपर से कवर स्लिप रख दी जाती है. तो जो कवर स्लिप है वो पेट्रोलियम जली की वजह से साइड से स्टिक हो जाती है और आप इस स्लाइड को इन्वर्ट भी कर सकते हैं, अपसाइड डाउन अगर कर दिया तो भी ये जो जो कवर स्लिप होती है वो हटती नहीं है और ये जो लिक्विड ऑर्गेनिज्म है जो इसमें सस्पेंडेड है वो फ्लूइड की जो ड्रॉप है वो बाहर नहीं आती है. तो इस तरह से ये सस्पेंडेड माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसके अंदर सस्पेंडेड रहता है और आराम से इसकी मोटिलिटी हम मोटिलिटी और बाकी चीज़ें चेक कर सकते हैं. तो ये जो लिक्विड वेट माउंट मेथड है और इसको हम हैंगिंग ड्रॉप मेथड भी, हैंगिंग ड्रॉप टेक्निक भी कहते हैं, इसे कहाँ यूज़ किया जाता है, जब स्पायरल बैक्टीरिया की मॉर्फोलॉजी स्टडी करनी होती है तब यूज़ करते हैं. ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि जो स्पायरल बैक्टीरिया है वो स्टेनिंग या ड्राइंग करने पे डिस्टॉर्ट हो जाता है, उसकी सेल्स जो है डिस्ट्रॉय हो जाती है. और दूसरा, जब हमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म की मोटिलिटी मींस क्या वो मोटाइल है, वो किस तरीके से चलता है, या फिर मोबिलिटी हमें चेक करनी होती है. और तीसरा, जब सेल डिविजन के टाइम पे साइटोलॉजिकल चेंजेस हमें चेक करना होता है तो उस टाइम पे हमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैंगिंग ड्रॉप टेक्निक से उसको हम लाइट माइक्रोस्कोप के अंदर ये एग्जामिन करते हैं. ओके, और देन दूसरी जो टेक्निक है वो ड्राई स्पेसिमेन टेक्निक है. इसमें क्या करते हैं, इसमें एक स्टेन्ड फिक्स्ड स्टेन प्रिपरेशन बनाते हैं. तो ये ड्राई होता है एंड जो माइक्रोबियल सेल होती है वो उसको स्टेन भी किया जाता है एक स्लाइड के ऊपर ड्राई स्मियर, स्टेन्ड स्मियर के फॉर्म में. ये फिक्स्ड स्लाइड बनती है इसकी और इसमें क्या होता है कि ये क्लियरली विजिबल होता है, सेल्स जो हैं सेल उसके अंदर क्लियरली विजिबल होती हैं बिकॉज वो क्योंकि कलर्ड होती है, मींस स्टेन किया जाता है उनको. और डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज के बीच में सेल, डिफरेंट स्पीशीज के बीच में सेल्स समझ में आती हैं कि सेम स्पीशीज के बीच में सेम टाइप ऑफ ये रहेंगी, स्टेनिंग सेम टाइप रहेगी और डिफरेंट स्पीशीज में डिफरेंट स्टेनिंग रहेगी. तो एसेंशियल स्टेप क्या होता है इसमें, सबसे पहले प्रिपरेशन ऑफ फिल्म, सबसे पहले फिल्म की प्रिपरेशन करते हैं, उसके बाद उसको फिक्स करते हैं एंड उसके बाद स्टेन अप्लाई किया जाता है उसमें, सो कलरिंग के लिए. सो फॉर स्टेनिंग, फॉर प्रिपेयरिंग दिस ड्राई स्पेसिमेन वी यूज स्टेन एंड द माइक्रोबायोलॉजिकल स्टेन विच आर यूज्ड आर क्लासिफाइड ऑन द बेसिस ऑफ देयर केमिकल नेचर. देयर आर सो मैनी डाइज और स्टेन्स आर यूज इन माइक्रोबायोलॉजी एंड ऑन द केमिकल बेसिस दे आर कैटेगराइज, दे आर क्लासिफाइड इन एसिड बेस और न्यूट्रल. जो जो एसिड डाइज होती है
वो जो है नेगेटिव चार्ज कैरी करती हैं, उनका जो आयन होता है उन पे नेगेटिव चार्ज होता है, और वो बेसिक सेल्स जो बैक्टीरिया में बेसिक सेल्स होती है उनको स्टेन करती है। बेसिक डाइज जो होती है वो एसिडिक सेल कंपोनेंट्स को स्टेन करती है, और इनके ऊपर जो चार्ज होता है वो पॉजिटिव चार्ज कैरी करती है। ये न्यूट्रल डाई होती है, ये कॉम्प्लेक्स सॉल्ट होते हैं एसिड और बेसिक बेस डाई के। इसका एग्जांपल है इयोसिनेट ऑफ मेथिलीन ब्लू। सो देर आर टू टाइप ऑफ स्टेनिंग, वन इज सिंपल स्टेनिंग एंड अदर इज डिफरेंशियल स्टेनिंग। सिंपल स्टेनिंग क्या होता है कि जब जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उसको उसके फिक्स्ड स्मीयर को स्टेन किया जाता है, एंड इसमें सिंगल सॉल्यूशन ऑफ स्टेन यूज़ किया जाता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म को कलर करने के लिए, तो उसको सिंपल स्टेनिंग कहा जाता है। इसमें करते क्या है कि जो स्मीयर होता है, जो स्लाइड होती है, उसको जो डाई सॉल्यूशन होता है उससे उसके ऊपर से डाई सॉल्यूशन के अंदर डाल देते हैं या फ्लड कर देते हैं। डाई सॉल्यूशन उसके ऊपर अच्छे से फैला दिया जाता है, फिर उसको वॉश कर दिया जाता है एंड स्लाइड को ड्राई ब्लॉटेड मतलब उसको सुखा दिया जाता है स्लाइड को। तो इसमें क्या होता है कि सेल्स जो है यूनिफॉर्मली स्टेन होती हैं। इसमें जो जो डाई नेगेटिव स्टेन के लिए यूज़ की जाती है उसको निग्रोसन या फिर इंडिया इंक उसका एग्जाम्पल है। दूसरी बताया था मैंने कि डिफरेंशियल स्टेनिंग होती है। डिफरेंशियल स्टेनिंग में एज कम्पेयर मीन्स जैसे कि सिंपल स्टेन में सिंगल रिएजेंट यूज़ किया जाता है, डिफरेंशियल स्टेनिंग में एक से ज़्यादा रिएजेंट यूज़ किया जाता है। और इससे क्या होता है कि जो डिफरेंशिएशन होता है बैक्टीरियल सेल और उसके पार्ट ऑफ बैक्टीरियल सेल्स में, वो इजीली डिफरेंशिएट होता है कि अलग अलग पार्ट्स ऑफ सेल्स जो होते हैं वो अलग अलग डाई से स्टेन हो जाते हैं। इसलिए उसको डिफरेंशिएट करना, सेल्स बैक्टीरियल सेल्स के पार्ट्स को डिफरेंशिएट करना आसान होता है, और ये ज़्यादा एलोबरेट होती है क्योंकि आराम से जो है इसको डिफरेंशिएशन के लिए यूज़ किया जा सकता है। एक और टाइप की स्टेनिंग होती है जिसको ग्राम स्टेनिंग कहते हैं, और ये वन ऑफ द मोस्ट वाइडली यूज टेक्निक है बैक्टीरियल स्टेनिंग के लिए। तो इसमें क्या होता है, फिक्स्ड बैक्टीरियल स्मीयर होता है उसको डिफरेंट रिएजेंट से स्टेन किया जाता है। डिफरेंट रिएजेंट इट इज़ सब्जेक्टेड टू डिफरेंट रिएजेंट्स लाइक क्रिस्टल वॉयलेट, आयोडीन सोल्यूशन, एल्कोहल, एल्कोहल इज अ डीकलराइजिंग एजेंट, एंड सैफ्रोनिन और सम अदर सूटेबल स्ट्रेन। और फिर जो है बैक्टीरियल सेल्स जो है स्टेन हो जाती है। तो ये स्टेन करने के बाद में जब इसको वॉश किया जाता है, तो देर आर एक्चुअली टू ग्रुप ऑफ बैक्टीरियल स्टेन बैक्टीरिया, जो दो ग्रुप में फॉल होते हैं, मीन दो ग्रुप में डिवाइड कर सकते हैं, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया एंड ग्राम नेगेटिव। तो जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होते हैं वो क्रिस्टल वॉयलेट जो डाई होती है उसको रिटेन करते हैं, मतलब क्रिस्टल वॉयलेट डाई ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया की सेल्स में रह जाती है। इस वजह से अगर बैक्टीरिया वॉयलेट, ये जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होते हैं वो वॉयलेट कलर शो करते हैं, जबकि जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होते हैं वो क्रिस्टल वॉयलेट डाई को रिटेन नहीं कर पाते हैं। ऑन दी अदर हैंड दे रिटेन सैफ्रोनिन स्टेन एंड दे अपियर रेड इन कलर। सो वी कैन से कि आफ्टर स्टेनिंग इफ द बैक्टीरिया इफ द स्टेन अपियर्स वॉयलेट कलर, देन वी कैन से द ग्रुप इज द ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया, एंड इफ द इट अपियर्स रेड इन कलर देन वी कैन से द बैक्टीरिया इज ग्राम नेगेटिव ग्रुप ऑफ बैक्टीरिया। And there are some examples of gram-positive bacteria. So, the examples of gram-positive bacteria are Micrococcus, Clostridium, Cornibacterium, Streptococcus, Bacillus, Staphylococcus, Diplococcus and Mycobacterium. These are some examples. And examples of some gram-negative bacteria are Vibrio, Escherichia, Salmonella, Pasteurella, Proteus, Shigella, Bordetella and Neisseria. So there is one example. I can see this Mycobacterium tuberculi. They cause
tuberculosis, and Bordetella pertussis, it is a gram-negative bacteria, it causes pertussis or whooping cough. Okay, so these are the examples of diseases that are caused by these bacteria. Okay, there are some other differential stains jo ki other parts of bacterial cell or organisms ko stain karne ke liye kaam aate hain. Isme sabse pehla hai endospore stain. Endospore stain, as the name indicates, ki ye spores ko, spore structure jo bacteria mein present hota hai, spores usko, uske structure ko stain karne ke liye use hota hai, aur free spores ko bhi stain karne ke liye use hota hai. Fir capsule stain hota hai. It demonstrates the presence of capsule surrounding the cell. कि is there a capsule और जो भी उसकी presence है, अगर capsule present है या नहीं है या फिर किस तरीके से है. Then flagella stain, it shows the presence and arrangement of flagella on bacteria. Then cytoplasmic inclusion stain, इसमें cytoplasm के अंदर क्या-क्या inclusions हैं, like starch या glycogen present है या फिर जैसे polyphosphate या other some substrates जो present है उनको show करने के लिए cytoplasmic inclusion stain use होता है. Then there is a GIMSA stain. ये particularly rickettsia या फिर some protozoa को stain करने के लिए use किया जाता है. So this is all for bacterial stain and microbiological methods. Okay, if you have any questions and if you don't understand, please question me in comment box or ask me personally on my phone number. Thank you.